सभी कंप्यूटर के द्वारा उपयोग किया जाने वाला प्रमुख इनपुट डिवाइस कीबोर्ड है। टाइपराइटर जैसे नजर आने वाले कीबोर्ड में अल्फाबेट के सभी अक्षर, 0 से 9 तक संख्याएं और अतिरिक्त स्पेशल प्रक्रिया संबंधी बटन होते हैं। लोगों को समझ में आने वाले अक्षरों, संख्याओं और विशेष कैरेक्टरों को कीबोर्ड इलेक्ट्रिकल सिग्नल में बदल देते हैं। ये सिग्नल सिस्टम यूनिट में भेजे जाते हैं और वहां प्रोसेस होते हैं। टच टाइपिंग एक ऐसी तकनीक है जिसके जरिए सभी 10 उंगलियों का उपयोग करके तेजी से और अधिक परिशुद्धता से बिना कीबोर्ड की ओर देखे हुए ही टाइप किया जा सकता है। इलेक्ट्रिक कंप्यूटर के आविष्कार के साथ ही टच टाइपिंग की अवधारणा का आरंभ हुआ। इससे टाइपिंग आसान हो गई और बटनों को बस धीमे से स्पर्श करना होता है। अब अधिक स्पीड और परिशुद्धता के साथ टाइप करने के लिए कम प्रयास करना पड़ता है। टच टाइपिंग प्रणाली में प्रत्येक उंगली के लिए एक अक्षर निर्धारित किया गया है। टाइपिस्ट बिना अपनी उंगलियों की ओर देखे हुए टाइप करना सीखते हैं। तकनीकी विकास के फलस्वरूप टाइपराइटर विकसित होकर कंप्यूटर कीबोर्ड में नजर आने लगे। कंप्यूटर का उपयोग करने से डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट का आकर्षण बढ़ाना, तस्वीरें इंसर्ट करना आदि काम संभव हो सके। टच टाइपिंग की तकनीकों में मसल मेमोरी का विकास संबद्ध होता है। जब आप सही ढंग से टाइप करना सीखते हैं तो उंगलियों की गति अधिक आसान और स्वाभाविक हो जाएगी। जिस तरह से कोई स्पोर्ट खेलते समय आपके पैरों और हाथों की मांसपेशियां व्यवस्थित होती हैं, वैसे ही टाइप करने जैसी नई गतिविधि के साथ तालमेल बैठाने में आपकी उंगलियों की मांसपेशियों को व्यवस्थित होने में समय लगता है। आरंभ में स्पीड के विषय में चिंता न करें, वो टॉप स्पीड समय के साथ आ जाएगी। परिशुद्धता पर ध्यान केंद्रित करें और जैसे जैसे आपकी उंगलियों को इस गतिविधि की आदत होती जाती है, स्पीड बढ़ती जाती है। टाइप करने की अपनी पिछली आदतों को सही करने के लिए और अपनी कुशलता को बढ़ाने के लिए आपको अपने द्वारा टाइप किए जा रहे अक्षरों के बारे में और टाइप करने के लिए आप किन उंगलियों का उपयोग कर रहे हैं, इसकी अधिक जानकारी रखना आवश्यक होगा। आरंभ में संभव है कि आपकी टाइप करने की स्पीड कम हो जाए, क्योंकि जब आप नई मसल मेमोरी विकसित करते हैं तो आप अब तक विकसित की हुई मसल मेमोरी का उपयोग नहीं कर रहे होते। मसल मेमोरी दोहराने की प्रक्रिया के द्वारा संचालन संबंधी दक्षताओं को विकसित करने का तरीका होता है। बार बार किए जाने वाली प्रक्रियाओं के द्वारा आपको किसी कार्य को करने से पहले सोचना नहीं पड़ता। आपका मस्तिष्क किसी कार्य के विषय में सोचने का प्रयास किए बिना स्वाभाविक ढंग से उसे करना सीख जाता है। आप में से अधिकांश लोग जानते ही होंगे कि विभिन्न उंगलियों को किन नामों से पुकारा जाता है। जिन्हें नहीं पता, उनकी जानकारी के लिए ये तस्वीर प्रस्तुत है। ये अंगूठे हैं, ये सांकेतिका उंगलियां हैं, ये मध्यमा उंगलियां हैं, ये अनामिका उंगलियां हैं और अंत में ये छोटी उंगलियां हैं, जिन्हें कभी-कभी कनिष्ठा भी कहते हैं। इससे आपको सहायता मिलेगी। जब आप ये सुनिश्चित नहीं कर सकेंगे कि किस उंगली का उपयोग किया जाना है, तो उस समय ये आपके लिए संदर्भ के रूप में काम करेगा। आरंभ में कुछ गतियां कठिन प्रतीत होंगी। आपकी कनिष्ठा और अनामिका उंगलियों से सहयोग मिलने से पहले कुछ अभ्यास की आवश्यकता होगी। प्रत्येक बटन को सही उंगली से टाइप करते रहना महत्वपूर्ण है, जिससे आपकी उंगलियों में मसल मेमोरी विकसित हो सके कि उन्हें कहां गति करने की आवश्यकता है। पर्याप्त अभ्यास कर लेने के बाद आपको किसी अक्षर को टाइप करने से पहले उसके बारे में सोचना नहीं पड़ेगा। उदाहरण के लिए, कैट शब्द टाइप करते समय आपको इस तथ्य को याद रखने की जरूरत नहीं रहेगी कि सी अक्षर को टाइप करते समय आपको मध्यमा उंगली का उपयोग करना है, ए के लिए कनिष्ठा उंगली का और टी के लिए सांकेतिका का उपयोग करना है। जब आप इस शब्द को टाइप करने चलते हैं तो आपकी उंगलियां बिना इस विषय में सोचे हुए स्वाभाविक रूप से इसे टाइप करेंगी।
हालांकि मसल मेमोरी के तथ्य को प्राप्त करने के लिए आरंभ में अधिक समय और प्रयास करने की आवश्यकता है, और चूंकि आपको सुविधाजनक लगता है, केवल इसलिए मध्यमा उंगली का उपयोग जरूरत से अधिक न करें। टाइप करना सीखते समय आपकी उंगलियों की गति को यथासंभव कम करना महत्वपूर्ण होता है। प्रत्येक हाथ के अपने आयाम है, और संभव है कि आपकी गति स्क्रीन पर नजर आ रही गति के समान न नजर आए। यदि आपको किसी विशिष्ट कैरेक्टर तक पहुंचने के लिए अपनी उंगलियों को उनके होम रो से दूर ले जाना पड़ता है, तो तब तक ठीक है जब तक कि आप उस गति के प्रति जागरूक हैं और उंगलियों को उनके होम रो की स्थिति में बनाए रखने के लिए अपना पूरा प्रयास कर रहे हैं। अभ्यास और समर्पण अत्यधिक महत्वपूर्ण सिद्ध होंगे। अपनी पुरानी आदतों को बदलने और नई आदतों को सीखने के समय शुरू में आपको अस्वाभाविक और उलझन का अनुभव हो सकता है। बढ़ी हुई कुशलता के अपने दीर्घकालिक लक्ष्य पर ही ध्यान केंद्रित रखें, जिसके फलस्वरूप आपकी टाइपिंग संबंधी पुरानी आदतों में सुधार होगा। टाइपिंग संबंधी छोटी छोटी बातें, ट्रिविया। क्या आप जानते हैं, स्टुअर्डेसेस केवल बाएं हाथ की उंगलियों का उपयोग करके टाइप किया जाने वाला अंग्रेजी का सबसे लंबा शब्द है, और आपके दाहिने हाथ की उंगलियों से टाइप किया जाने वाला सबसे लंबा शब्द लॉलीपॉप है। वाक्य द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर द लेजी डॉग, इसमें अल्फाबेट के सभी अक्षरों का उपयोग हुआ है। कीबोर्ड पर विभिन्न कीज का कंप्यूटर में आंकड़ों डेटा के प्रवेश हेतु प्रयोग की जाती है। चलिए विंडोज 10 ऑपरेटिंग सिस्टम का संदर्भ लेकर QWERTY कीबोर्ड की विविध कीज पर एक दृष्टि डालते हैं। ऊपर की कतार में सबसे बाईं ओर एस्केप बटन होता है। इस बटन के कई उपयोग हैं, जिन सभी का संबंध किसी स्थिति या किसी प्रोग्राम से एस्केप करने से होता है। उपयोग हो रहे प्रोग्राम के अनुसार इस बटन का उपयोग होता है, और अलग अलग प्रोग्राम के लिए इसका अलग अलग उपयोग होता है। कीबोर्ड में सबसे ऊपर दाहिनी ओर प्रिंट स्क्रीन, स्क्रोल लॉक और पॉज ब्रेक नामक 3 बटन होते हैं, जिनका उपयोग आरंभिक यूजर्स के लिए बहुत कम होता है। विंडोज जैसे कुछ प्रोग्राम स्क्रीन कैप्चर करने के लिए प्रिंट स्क्रीन या ऑल्ट प्लस प्रिंट स्क्रीन बटन का उपयोग करते हैं। कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम में स्क्रीन के आउटपुट को रोकने के लिए स्क्रोल लॉक बटन का उपयोग होता है। पॉज ब्रेक बटन का उपयोग आमतौर पर कंप्यूटर के साथ पारस्परिक क्रिया को बदलने के लिए किया जाता है, जैसे अनेक लॉगिन सेशन से एक दूसरे में जाने के लिए, किसी प्रोग्राम को बंद करने के लिए, या मॉडेम के कनेक्शन को अवरोधित करने के लिए। कीबोर्ड में ऊपर की ओर फंक्शन कीज बटनों की एक कतार होती है। एस्केप बटन की तरह इन बटनों का भी विशेष कार्य है, जो विभिन्न प्रोग्राम के साथ बदलता है। उदाहरण के लिए वर्ड फॉर विंडोज में F7 बटन स्पेल चेकर को खोलता है। उसी प्रोग्राम में F12 बटन एक खुली हुई डॉक्यूमेंट को सेव करता है। सभी कंप्यूटर प्रोग्राम में F1 बटन का उपयोग हेल्प मेन्यू खोलने के लिए किया जाता है। अलग कार्यों के अलावा फंक्शन बटनों का उपयोग अक्सर दूसरे बटनों के साथ मिलाकर किया जाता है। शिफ्ट बटन, कंट्रोल बटन और ऑल्ट बटन को कॉम्बिनेशन कीज कहते हैं। फंक्शन बटन या अन्य अक्षरों वाले बटनों के साथ इन बटनों का उपयोग लगातार होता है। उदाहरण के लिए वर्ड फॉर विंडोज में F7 बटन, जिसका उपयोग आमतौर पर स्पेल चेकर के लिए होता है, का उपयोग जब शिफ्ट बटन के साथ होता है, तब ये थिजॉरस खोलता है। मुख्य कीबोर्ड के समांतर ऊपर की कीज के 2 प्रयोग होते हैं, जैसे वो की जिस पर 4 अंकित है, उस पर डॉलर का भी चिन्ह है। डॉलर के चिन्ह को अंकित करने के लिए पहले आपको शिफ्ट बटन दबाना होगा, तब 4 अंक वाली की को दबाएं। इस प्रकार शिफ्ट कीज पर अंकित 2 चिन्हों में से ऊपर वाले चिन्ह को टाइप करने हेतु उपयोग में आता है। कैप्स लॉक बटन को जब दबाया जाता है, तो प्रत्येक अक्षर अपर केस के रूप में प्रिंट होते हैं। कैप्स लॉक को दोबारा दबाने पर ये बटन अपने सामान्य कार्य में लौट आते हैं। कुछ बटनों के द्वारा कार्यों को 2 मोड्स में आपस में बदला जाता है, जिनको टॉगल की कहा जाता है। कीबोर्ड में नीचे मध्य भाग में
एक लंबी की स्पेस बार होती है जो शब्दों और वाक्यों के मध्य अपेक्षित अंतर छोड़ने के लिए प्रयुक्त होती है। टैब की का प्रयोग टाइप की गई सामग्री को रेखा से विशेष दूरी पर ले जाने के लिए किया जाता है। जैसे यदि प्रत्येक गद्यांश की पहली पंक्ति आप हाशिए इंडेंट से हटकर टाइप करना चाहते हैं तो टैब की का प्रयोग करना उपयुक्त रहता है। इसके लिए स्पेस बार का प्रयोग करना सही नहीं माना जाता है क्योंकि आप दूरी में समानता नहीं बनाए रख सकते तथा दूसरा कारण स्पेस बार हाशिए इंडेंट से उचित दूरी नहीं बना पाती जिससे दस्तावेज अव्यवस्थित एवं भद्दा दिखता है। कीबोर्ड पर सर्वाधिक महत्वपूर्ण कीज में से एक कुंजी की एंटर होती है। वर्ड प्रोसेसर में जब इसे दबाते हैं तो ये दूसरी पंक्ति की शुरुआत करती है, लेकिन इसके अन्य कार्य भी है। ये माउस द्वारा प्रदत्त निर्देश भी देती है तथा माउस के अन्य कार्य भी करती है। कीबोर्ड के थोड़ा दाईं ओर प्रिंट स्क्रीन के नीचे 6 विशेष कीज का समूह होता है। इस समूह में इंसर्ट की स्ट्रोक्स इंसर्ट करने के लिए प्रदान करती है। पहले से विद्यमान शब्द नए रूप से एंटर किए गए टेक्स्ट के साथ खिसका दिए जाते हैं। दोबारा इस की को दबाने का परिणाम रिप्लेस मोड में होता है। अब नए अक्षर पुराने अक्षरों के ऊपर प्रिंटेड होते हैं। इंसर्ट के नीचे डिलीट की चयनित सामग्री को मिटा देती है। यदि कुछ चयन न किया गया हो तो कर्सर के आगे जो शब्द होता है उसे मिटा देती है। इंसर्ट के बाईं ओर बैकस्पेस की कर्सर के बाईं ओर के अक्षर मिटा देती है। होम की वर्ड प्रोसेसर में आपको पंक्ति की शुरुआत में ले जाती है तथा जब इसका प्रयोग कंट्रोल के साथ होता है तो ये कर्सर को दस्तावेज के प्रारंभ में ले जाती है। पेज अप और पेज डाउन कीज कंप्यूटर स्क्रीन को ऊपर एवं नीचे संचालित करती है। विशेष बटनों के ठीक नीचे स्थित एरो बटन या नेविगेशन बटन कर्सर को तीर की दिशा में ले जाते हैं। जब इनका उपयोग कंट्रोल या शिफ्ट बटन के साथ किया जाता है तो ये अलग कार्य करते हैं। उदाहरण के लिए यदि आप कंट्रोल बटन के साथ दाहिनी दिशा वाले तीर के बटन को दबाते हैं तो कर्सर एक पूरा शब्द आगे बढ़ जाता है। कंट्रोल बटन के बिना कर्सर एक बार में एक अक्षर ही आगे बढ़ता है। दबाएंगे तो वो अंकीय पैड यानी न्यूमेरिक पैड को बंद कर देगी तथा इसे विशेष कीज के रूप में संचालित होने देगी। छोटी सी रोशनी यानी लाइट जो अंकीय पैड या न्यूमेरिक पैड के ऊपर दिखाई देती है ये पैड के खुले या बंद होने का संकेत देती है। स्पेस बार के दोनों ओर बाहर की तरफ ऑल्ट कीज होती है। यह विंडो के लोगो सहित होती है। यदि इस की को आप दबाएंगे तो ये स्टार्ट मेन्यू को दर्शित करेगी। विंडोज की के नीचे तथा दूसरी की को दबाने पर अन्य गतिविधियां शुरू हो जाती है। टाइपिंग की स्पीड को शब्द यानी वर्ड प्रति मिनट WPM पर मापा जाता है। जिन नौकरियों में टाइपिंग की बहुत अधिक आवश्यकता होती है उनमें भर्ती के लिए इसका उपयोग अपेक्षित कौशल के रूप में किया जाता है। WPM का तात्पर्य शाब्दिक रूप से पूरे शब्द से नहीं बल्कि शब्द इकाई से होता है। तुलना किए जा रहे विभिन्न लोगों की स्पीड के लिए इसका मापन एक स्टैंडर्ड इकाई में होना चाहिए। यदि WPM के मापन के लिए वास्तविक शब्दों का उपयोग होता है तो यदि सभी प्रतियोगियों को एक ही टेक्स्ट नहीं दिया जाता तो टेस्ट के परिणाम की तुलना संभव न हो सकेगी। संभव है कि इससे लोग याद करके टाइप करने का तरीका अपना लें और याद किए हुए शब्दों के आधार पर पूर्ण रूप से परिशुद्ध परिणाम प्राप्त नहीं होंगे। टाइपिंग के टेस्ट में एक शब्द इकाई में 5 की स्ट्रोक शामिल होते हैं। इस प्रकार से टाइप्ड एक शब्द इकाई है जबकि टाइप ऑन इट 2 शब्द इकाई है। हाँ, स्पेस की गणना भी की स्ट्रोक के रूप में की जाती है। यदि आप टच टाइपिंग के क्षेत्र में कुशलता हासिल करना चाहते हैं तो आगे बढ़ते समय आपके लिए अपनी प्रगति का मापन करते रहना महत्वपूर्ण होगा। आपकी टाइपिंग संबंधी क्षमता का मापन करने के लिए उपयोग किया जाने वाला प्राथमिक मापन है 1 मिनट में आप कितने शब्द टाइप कर सकते हैं।
परिशुद्धता और कितने अक्षर आपने गलत टाइप किए। अक्षरों और शब्दों को गलत टाइप करने का सीधा असर आपकी प्रति मिनट की स्पीड पर पड़ता है, क्योंकि आपको वापस जाकर कुछ सुधार करना होता है, जिससे आपकी टाइपिंग की गति धीमी हो जाती है। अभ्यास के अनेक सत्रों के साथ ये कोर्स आपकी टाइपिंग स्पीड और कंप्यूटिंग से संबंधित कुशलता को बढ़ाने में सहायता करेगा। प्रत्येक चरण में आपकी उपलब्धियों का स्तर निर्धारित किया जाएगा और मापा जाएगा। सही ढंग से टाइपिंग शुरू करने के लिए आपके लिए ये जानना महत्वपूर्ण है कि जिस समय आपकी उंगलियां टाइप नहीं कर रही होती, उस समय उन्हें कहाँ स्थित होना चाहिए। आपके दो हाथ जिस क्षेत्र तक पहुंच सकते हैं, उसे अधिकतम बनाने के लिए उन्हें कीबोर्ड के केंद्र में स्थित रखना चाहिए। आपकी बाईं उंगलियां ए, एस, डी और एफ पर स्थित होनी चाहिए और आपकी दाहिनी उंगलियां जे, के, एल और सेमीकोलन पर स्थित होनी चाहिए। आपके दोनों ही अंगूठे स्पेस बार पर स्थित होने चाहिए, जो कीबोर्ड पर सबसे नीचे केंद्र पर स्थित एक लंबा सा बार होता है। 8 बटनों के इस सेट को होम रो कहते हैं। इस स्थिति को याद रखना अत्यधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि हर बार जब आप किसी अक्षर को टाइप करते हैं, तो उपयोग की गई उंगली को वापस होम रो पर पहुंच जाना चाहिए। अधिकांश कीबोर्ड पर एफ और जे बटन पर थोड़े उठे हुए से बार होते हैं, अथवा उनके ऊपर एक बिंदु होती है, जिससे आपकी सांकेतिका उंगलियां आसानी से बता सकें कि वे होम रो पर वापस आ गई हैं। क्या आपके कीबोर्ड पर ये उभरे हुए स्थान हैं? यदि हैं, तो अपनी आंखें बंद कीजिए और उन पर अपनी सांकेतिका उंगलियों को स्थित करने का प्रयास करें। फिर अन्य 6 उंगलियों को भी उनकी होम रो की स्थिति पर रखने का प्रयास करें। स्पेस बार का उपयोग 2 शब्दों और वाक्यों के बीच स्पेस देने के लिए किया जाता है। अपने अंगूठों को इस पर रखकर आप जिस भी हाथ से अंतिम अक्षर को टाइप करें, उसके विपरीत हाथ के अंगूठे से इसे दबाएं। कुछ लोग हर बार स्पेस बार को एक ही अंगूठे से दबाना पसंद करते हैं, जो ठीक है। कीबोर्ड पर उपस्थित सबसे महत्वपूर्ण बटनों में से एक एंटर बटन होता है। वर्ड प्रोसेसर में जब आप इसे दबाते हैं, तो ये एक नई लाइन को शुरू करता है, लेकिन इसके अन्य कार्य भी होते हैं, जैसे माउस से क्लिक करने की तरह किसी निर्देश का पालन करना। इस बटन के लिए दाहिने हाथ की छोटी उंगली का उपयोग किया जाता है। तो होम रो के प्रत्येक 8 बटनों के लिए एक अलग उंगली का उपयोग किया जाता है। आइए हम प्रथम 4 बटनों का उपयोग करें और फिर स्पेस देकर अगले 4 बटनों का उपयोग करें। ए, एस, डी, एफ, फिर स्पेस दबाएं। अब जे, के, एल सेमीकोलन दबाएं। अब एंटर दबाएं और फिर से उन्हीं अक्षरों को टाइप करें। स्पीड और परिशुद्धता की चिंता न करें, आराम से रहें। हालांकि हमेशा सही उंगली की स्ट्रोक पैटर्न का उपयोग करें। एक बार आपकी उंगलियां सही ढंग से प्रशिक्षित हो जाती है, तो अभ्यास के साथ स्पीड और परिशुद्धता स्वाभाविक रूप से विकसित हो जाएगी। बात न करें। टाइपिंग के लिए एकाग्रता की आवश्यकता होती है। बातचीत से सीखने की प्रक्रिया में बाधा उत्पन्न होती है। अब होम रो को थोड़ा विस्तार देने का और सांकेतिका उंगलियों और दाहिने हाथ की कनिष्ठा उंगली को कुछ अतिरिक्त दायित्व देने का समय है। अपनी उंगलियों को होम रो पर हल्के से बनाए रखकर आप देखेंगे कि कीबोर्ड के केंद्र में 2 बटन स्थित हैं, जी और एच बटन। सांकेतिका उंगली के बटनों के निकटतम स्थित होने के कारण इन बटनों को इन्हीं उंगलियों से टाइप किया जाता है। उदाहरण के लिए, बाएं हाथ की सांकेतिका उंगली से जी को टाइप करते हैं और दाहिने हाथ की सांकेतिका से एच बटन को टाइप करते हैं। याद रखें, एक बार की स्ट्रोक करने पर उंगलियों को होम रो पर अपनी आरंभिक स्थिति पर लौटाना चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं, जब मैंने जी अक्षर को टाइप किया, तो मेरी सांकेतिका उंगली थोड़ी सी गति करके जी बटन पर स्थित हो जाती हैं। मेरी अन्य सभी उंगलियां अपनी होम रो की स्थिति में बनी रहती हैं और जी को दबाने के बाद मेरी सांकेतिका उंगली भी
होम रो पर वापस आ जाती है। ऐसा ही एच बटन के साथ होता है, जिसे मैं अपनी दाहिनी सांकेतिका उंगली से टाइप करता हूं। आइए हम अब तक सीखे गए सभी बटनों का उपयोग करें। ASDF, फिर एक स्पेस, अब JKL सेमीकोलन, फिर एक स्पेस, फिर GH, फिर एंटर। अब अगली लाइन में इसी प्रक्रिया को दोहराएं। क्या आपके पास अतिरिक्त 15 मिनट हैं? फिर आप कुछ अभ्यास पूरे कर सकते हैं। अधिक महसूस नहीं होगा, लेकिन ऐसा करने से आपकी टाइपिंग संबंधी कुशलता में और अधिक विकास होने में सहायता मिल सकती है। प्रत्येक अभ्यास के बाद सोचिए कि आपने किस क्षेत्र में निपुणता अर्जित की है। यदि आप किसी अभ्यास से संतुष्ट नहीं हैं, तो उस अभ्यास को दोबारा करें। होम रो में एक अंतिम कैरेक्टर है जिसके विषय में हमने अभी भी चर्चा नहीं की है, एपॉस्ट्रोफी बटन। ये होम रो पर सेमीकोलन बटन के ठीक दाहिनी ओर स्थित होता है। ये अत्यधिक महत्वपूर्ण बटन होता है क्योंकि इसका अत्यधिक उपयोग होता है। ये लगभग हमेशा ही किसी शब्द के बीच में आता है, जैसे यू आर, दे आर अथवा कांट, और साथ ही स्वामित्व प्रदर्शित करने वाले अनेक अन्य शब्दों में उपयोग होते हैं, जैसे आर्यन्स बुक और जूलियाज ड्रेस। एपॉस्ट्रोफी को दाहिने हाथ की छोटी उंगली से टाइप किया जाता है। दाहिने हाथ की छोटी उंगली को उसके होम रो की स्थिति से थोड़ा सा दाहिने ले जाकर एपॉस्ट्रोफी बटन को दबाएं। हमेशा की तरह आपकी उंगलियां अपनी होम रो की स्थिति में बनी रहनी चाहिए और कैरेक्टर को टाइप करने के बाद आपकी छोटी उंगली अपनी स्थिति पर लौट आए। क्या आप जानते हैं, औसत लोगों का बायां हाथ 56% टाइपिंग करता है। टाइपराइटर ऐसा सबसे लंबा शब्द है जिसे कीबोर्ड पर केवल एक ही रो के अक्षरों का उपयोग करके टाइप किया जा सकता है। अब जबकि हमने होम रो में बटनों को टाइप करने का अभ्यास कर लिया है, तो कुछ आगे बढ़ने का और कुछ अतिरिक्त बटनों को सीखने का समय आ गया है। आप ध्यान देंगे कि टॉप रो के बटन अपने निचले संगत बटनों की अपेक्षा थोड़ा बाईं ओर स्थित होते हैं। हमारी उंगलियों के घुमाव के कारण ऐसा जानबूझकर किया गया है। आइए हम आर और यू बटन को देखें। बाएं हाथ की सांकेतिका का उपयोग आर को टाइप करने के लिए किया जाता है और दाहिने हाथ की सांकेतिका से यू को टाइप करते हैं। उंगलियों को सर्वप्रथम उनके आरंभिक स्थान पर रखा जाता है। आइए हम पहले आर और फिर यू टाइप करें। अब हम स्पेस दबाएं और फिर दोबारा आर और यू टाइप करें और एक बार फिर इसी प्रक्रिया को दोहराएं। अब अगली लाइन में हम अक्षरों को आपस में बदलें। अतः पहले एंटर, फिर यू आर और फिर एक स्पेस और फिर कुछ और बार बीच में स्पेस देकर यू आर टाइप करें। ये याद रखना महत्वपूर्ण है कि जैसे ही किसी उंगली का उपयोग कोई अक्षर टाइप करने के लिए किया जाता है, उसे वापस अपनी होम रो पर आ जाना चाहिए, जिससे ये अगला अक्षर जहां भी हो उसे टाइप करने के लिए तैयार हो जाए। ये महत्वपूर्ण है कि अन्य जिन उंगलियों का उपयोग नहीं हो रहा, उन्हें होम रो की स्थिति में ही रखना चाहिए। शुरू में ये कुछ कठिन लग सकता है, लेकिन अपना पूरा प्रयास करें। अभ्यास और समय के साथ अन्य उंगलियों को आराम की स्थिति में रखना आसान हो जाएगा। अपने हाथों को देखें। हाथों में उसी कोण में झुकाव हो जिस कोण में कीबोर्ड का झुकाव है। अपनी कलाइयों को डेस्क या कीबोर्ड पर आराम से पड़े न रहने दें। अपनी उंगलियों पर ध्यान दें। प्रत्येक बटन को अपनी उंगली के पैड से दबाएं, नाखूनों से नहीं। अब हम ई और आई बटनों पर काम करेंगे। हमें किस उंगली का उपयोग करने की आवश्यकता होती है? हाँ, ठीक है, मध्यमा उंगलियों की। तो ई के लिए बाईं मध्यमा और आई के लिए दाहिनी मध्यमा। इस बार आइए हम ई आई टाइप करें
और फिर एक स्पेस देकर फिर से EI टाइप करें। इस प्रक्रिया को हम कुछ और बार दोहराएं। पुनः याद रखें, एक बार आप एक अक्षर को टाइप करते हैं तो उस उंगली को अपने होम रो पर जरूर वापस आ जाना चाहिए। W बटन के लिए बाएं हाथ की अनामिका का उपयोग और O के लिए दाहिनी अनामिका का उपयोग होता है। जब मैं अपनी अनामिका से W बटन को टाइप करता हूं तो मेरी अन्य सभी उंगलियां होम रो पर बनी रहती है और W टाइप करते ही मेरी अनामिका होम रो पर अपने मूल स्थान S पर वापस आ जाती है। जैसा कि आप देख सकते हैं, जब मैं अपनी दाहिनी अनामिका से O टाइप करता हूं तब भी यही तकनीक सही होती है। आइए हम WO टाइप करें और फिर एक स्पेस टाइप करके पुनः WO टाइप करें। एक बार इसे दोहराएं। अब अगली लाइन पर जाएं और एंटर दबाएं और फिर OW टाइप करें और फिर एक स्पेस टाइप करके पुनः OW टाइप करें। एक बार फिर दोहराएं। बटनों को दबाने के लिए स्वयं को सही उंगलियों का उपयोग करने के लिए बाध्य करें। यदि आप भूल जाते हैं कि किस उंगली का उपयोग करना था, तो अभ्यास के साथ लगी तस्वीर को देखें। यह अभ्यास अत्यधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि आप बटन दबाने के सही पैटर्न को विकसित कर रहे हैं। टाइप करना सीखना कोई जादू नहीं, इसके लिए धैर्य और बहुत अधिक अभ्यास की आवश्यकता होती है। अब तक हम एक बार में टॉप रो के दो बटनों को देख रहे थे। ये दोनों हाथों की एक समान उंगलियों से संबद्ध थे। इस बार हम दो बटनों Q और Y को सीखने जा रहे हैं, जिसमें दोनों हाथों की अलग-अलग उंगलियों का उपयोग होता है। इन स्थानों पर सावधानी पूर्वक ध्यान दें। Q को बाएं हाथ की कनिष्ठा से टाइप करते हैं और Y को दाहिने हाथ की सांकेतिका से टाइप करते हैं। छोटी उंगली से टाइप करने के लिए अधिकांशतः अधिक अभ्यास की आवश्यकता होती है क्योंकि हमारी अन्य दैनिक गतिविधियों में इनका उपयोग अन्य उंगलियों की अपेक्षा कम होता है। छोटी उंगली का अभ्यास यथासंभव अधिक करना महत्वपूर्ण है क्योंकि ये आपके कीबोर्ड के पूरे बाएं और दाहिने सिरों के लिए जिम्मेदार होती हैं। वस्तुतः इनका उपयोग अन्य किसी भी उंगली की अपेक्षा अधिक अक्षर टाइप करने के लिए किया जाता है। आइए हम QY टाइप करें, फिर एक स्पेस देकर इसी क्रम को दोहराएं। इस टेक्स्ट को कुछ और बार दोहराएं। अब अगली लाइन में आइए हम इसी अल्फाबेट को दोगुनी बार टाइप करें। प्रत्येक अल्फाबेट टाइप करने के बाद उंगलियां अपने होम रो पर वापस आ जाती है। अगले जिन बटनों को हम देखेंगे वे हैं P और T। इन दोनों को भी दोनों हाथों की अलग-अलग उंगलियों से टाइप किया जाता है। इनके स्थानों पर सावधानी पूर्वक ध्यान दें। P को दाहिनी हाथ की छोटी उंगली से टाइप करते हैं और T को बाएं हाथ की सांकेतिका से टाइप करते हैं। आइए हम P और T अल्फाबेट का उपयोग करके कुछ टाइपिंग करें। प्रत्येक अल्फाबेट टाइप हो जाने के बाद होम रो पर वापस आ जाएं। क्या आप जानते हैं, द ओनली 15 अक्षरों का ऐसा एकमात्र अंग्रेजी शब्द जिसमें एक भी अक्षर को दोहराया नहीं गया है, अनकॉपीराइटेबल हैं। अंग्रेजी भाषा में 10 पर खत्म होने वाले केवल 4 शब्द हैं, ट्रेमेंडस, हॉरेंडस, स्टुपेंडस और हजार्डस। अब हम होम रो के नीचे स्थित बटनों को टाइप करना सीखेंगे। बॉटम रो के बटन।
ध्यान दें कि हमारे हाथों की आकृति को ध्यान में रखते हुए इन बटनों को होम रो के बटनों की अपेक्षा कुछ दाहिनी ओर अलाइन किया गया है। उंगलियों को ठीक नीचे या बाईं ओर ले जाने की अपेक्षा नीचे और थोड़ा दाहिनी ओर ले जाने में कुछ कम समय लगेगा। वी बटन को टाइप करने के लिए हम अपनी बाई सांकेतिका उंगली का उपयोग करते हैं और एम बटन के लिए दाहिनी सांकेतिका उंगली का। उंगलियों को नीचे की ओर और थोड़ा सा दाहिनी ओर ले जाते हैं। आइए हम अल्फाबेट वी और एम का उपयोग करते हुए कुछ टाइपिंग करें। प्रत्येक अल्फाबेट टाइप हो जाने पर होम रो की स्थिति में वापस आएं। बॉटम बटनों का अगला युग्म है सी और कॉमा बटन। इन्हें क्रमशः बाईं और दाहिनी मध्यमा उंगली से टाइप करते हैं। उंगलियों को नीचे की ओर और थोड़ा दाहिनी ओर ले जाते हैं। होम रो से नीचे स्थित अक्षरों को टाइप करते समय आप अपने हाथ की स्थिति को थोड़ा खोल सकते हैं और थोड़ी समय के लिए अन्य उंगलियों को होम रो से दूर ले जा सकते हैं। उदाहरण के लिए, जब आप अपनी मध्यमा से सी बटन को टाइप करते हैं तो सांकेतिका और अंगूठा एफ और स्पेस बार से दूर जा सकते हैं ताकि सी बटन तक आसानी से पहुंचा जा सके। बस ये सुनिश्चित करें कि अक्षरों को टाइप कर लेने के बाद उंगलियां अपनी होम रो पर वापस आ जाएं। अब मैं सी और कॉमा बटनों का उपयोग करके कुछ टाइपिंग करता हूं ताकि आप हाथों की गति को देख सकें। टाइपिंग की टिप्स। आपकी उंगलियों को अपनी होम रो के बटनों पर हल्के से स्थित रहना चाहिए। होम रो के बटन अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। आपको अपनी उंगलियों को सही कीस्ट्रोक तक पहुंचने के लिए प्रशिक्षित करना होगा। एक्स और पीरियड बटनों को क्रमशः बाएं और दाहिने हाथ की अनामिका उंगलियों से टाइप करते हैं। उंगलियों को नीचे की ओर और थोड़ा सा दाहिनी ओर ले जाते हैं। शुरू में आपको ये बटन अधिक कठिन प्रतीत हो सकते हैं क्योंकि छोटी और अनामिका उंगलियों को सामान्यतः सांकेतिका और मध्यमा उंगलियों की अपेक्षा अधिक अभ्यास की आवश्यकता होती है। पीरियड बटन का अभ्यास करते समय कुछ अधिक समय लगाना अच्छा होगा क्योंकि लगभग प्रत्येक वाक्य में आप इस बटन का उपयोग करेंगे। चूंकि इसे अनामिका से टाइप किया जाता है, अतः शुरू में इसे सीखना कठिन हो सकता है, लेकिन चूंकि इसका उपयोग इतना अधिक होता है कि केवल कुछ ही दिनों के नियमित अभ्यास के बाद आप आराम से इसे टाइप कर सकते हैं। एक्स और पीरियड बटन को टाइप करने के लिए हाथों की गति को देखें। जेड और स्लैश बटनों को क्रमशः बाएं और दाहिने हाथ की छोटी उंगलियों से टाइप करते हैं। उंगलियों को नीचे की ओर और थोड़ा दाहिनी ओर ले जाते हैं। चूंकि जेड और स्लैश बटन छोटी उंगलियों के अक्षर होते हैं, अतः शुरू में आपको इनका उपयोग थोड़ा कठिन लग सकता है। कुछ अतिरिक्त अभ्यास करने से आपको इनका उपयोग करने में सुविधा होने लगेगी। इन बटनों का उपयोग करते समय हाथों की गति पर ध्यान दें। किसी अक्षर को टाइप करने के बाद हमेशा होम रो पर वापस आना याद रखें। टाइप करते समय प्रत्येक अक्षर को बोलें। निश्चित रूप से इतना भी तेज न बोलें कि दूसरों को परेशानी हो। बटनों पर बहुत तेज दबाव न दें। बटन दबाने के तुरंत बाद अपनी उंगलियों को होम रो के निर्धारित बटनों पर वापस ले आएं। मुद्रा के महत्व को न भूलें। गलत मुद्रा के साथ अच्छी कुशलता विकसित नहीं होगी। यदि आप सीधे नहीं बैठते और अपने पैर जमीन पर समतल नहीं रखते, तो आपके हाथों के कोण बदल जाएंगे और फलस्वरूप कीस्ट्रोक की पहुंच में अंतर आ जाएगा। बी और एन बटनों को क्रमशः बाईं और दाहिनी सांकेतिका उंगलियों से टाइप किया जाता है। बी को टाइप करने के लिए बाईं सांकेतिका उंगली नीचे की ओर और आगे दाहिनी ओर जाती हैं। यदि ये नीचे की ओर और थोड़ा दाहिनी ओर जाती है तो ये वी बटन को स्पर्श करती हैं। आरंभ में बी और वी बटनों के बीच
कुछ गलतियां हो सकती हैं, लेकिन हमेशा की तरह अभ्यास से परिशुद्धता आएगी। एन टाइप करने के लिए दाहिनी सांकेतिका उंगली नीचे की ओर थोड़ा बाईं ओर जाती है। बी और एन बटनों को टाइप करने के लिए हाथों की गति पर ध्यान दें। टाइपिंग को लाइन पर एक निर्धारित दूरी पर आगे बढ़ाने के लिए टैब बटन का उपयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए, यदि आप प्रत्येक पैराग्राफ की पहली लाइन को इंडेंट करना चाहते हैं, तो टैब बटन का उपयोग करना हमेशा अच्छा होता है। इस काम के लिए स्पेस बार का उपयोग करना बुद्धिमानी नहीं, क्योंकि स्पेस की गिनती करने में आपसे गलती हो सकती है और आपका डॉक्यूमेंट अव्यवस्थित और अस्त-व्यस्त नजर आएगा। ऑनलाइन फॉर्म और स्प्रेडशीट का डेटा भरते समय अगली फील्ड पर जाने के लिए इसका उपयोग करना इसकी एक अन्य उपयोगिता है। उदाहरण के लिए, यदि किसी ऑनलाइन फॉर्म में आपसे आपका पहला नाम, अंतिम नाम और ईमेल एड्रेस पूछा जा रहा है, तो आप पहले बॉक्स में अपना पहला नाम टाइप कर सकते हैं, लेकिन इसके बाद दूसरे टेक्स्ट बॉक्स में माउस से क्लिक करने के स्थान पर आप बस टैब बटन का उपयोग करके अगली फील्ड पर जा सकते हैं। साथ ही पिछले टेक्स्ट बॉक्स में वापस आने के लिए आप शिफ्ट बटन को दबाए रखकर टैब को दबा सकते हैं। इस बटन को टाइप करने के लिए हम बाएं हाथ की छोटी उंगली का उपयोग करते हैं। इसके लिए बस थोड़ा सा ऊपर जाकर बाईं ओर पहुंचकर टैब बटन को दबाना होता है। टैब बटन का उपयोग करने के लिए हाथों की गति पर ध्यान दें। अवकाश लें और स्ट्रेच करें। बीच-बीच में उठें और टहलें, अथवा अपनी गर्दन, बाहें और हाथों की मांसपेशियों को फैलाकर अपनी थकान दूर करें। धैर्य रखें। एक बार जब आप उंगलियों और कीस्ट्रोक की मूल पहुंच पर निपुणता हासिल कर लेते हैं, तो स्पीड और परिशुद्धता स्वतः ही आएगी। क्या आप जानते हैं, अंग्रेजी भाषा में किसी भी शब्द का तुक मंथ, ऑरेंज, सिल्वर अथवा पर्पल के साथ नहीं बनता। अंग्रेजी भाषा में दो ऐसे शब्द हैं जिनमें क्रम से सभी 5 स्वर मौजूद होते हैं, एब्स्टेमियस और फैसिटियस। पहले शब्द का अर्थ है संयमी, जबकि दूसरे का अर्थ है अनुपयुक्त। कीबोर्ड पर सबसे ऊपर नंबर के बटनों को सही ढंग से टाइप करना सीखना अन्य अक्षरों के बटनों को सीखने से अधिक कठिन काम हो सकता है, क्योंकि होम रो से इनकी दूरी अधिक होती है। नंबरों के सभी बटन होम रो से 2 पंक्ति ऊपर स्थित होते हैं और इस दूरी के कारण सही बटन के स्थान पर किसी अन्य बटन को दबाना अधिक आसान होता है। नंबर बटनों को सीखना शुरू करते समय, टाइप करते समय संभव है कि आपको कीबोर्ड की ओर देखने की आवश्यकता हो और फिर आपकी मसल मेमोरी बन सके। अपनी आंखें स्क्रीन पर रखें। यदि आप लगातार इधर-उधर देखते रहते हैं, तो आप एकाग्रता नहीं बना सकेंगे। इसके अतिरिक्त आप दूसरों के काम में भी बाधा पहुंचा सकते हैं। अपने कामों में एकाग्रचित्त रहें। व्यवस्थित करें। कीबोर्ड कमर की ऊंचाई पर स्थित एक समतल मेज पर आपके ठीक सामने स्थित हो। इसके लिए समुचित दूरी है पेट से एक बलिष्ठ की दूरी, जिससे उंगलियों की छोर से डेस्क के सिरे को छुआ जा सके। आइए देखें कि नंबर बटनों को कैसे टाइप करते हैं। संख्या 1 बटन को बाएं हाथ की छोटी उंगली का उपयोग करके टाइप करते हैं। इस बटन को टाइप करते समय आपको अपने हाथ को थोड़ा सा क्लॉकवाइज घुमाना होगा, जिससे आप वहां तक पहुंचने में सफल हो सकें। बाएं हाथ की अनामिका का उपयोग करके संख्या 2 के बटन को टाइप किया जाता है। इस बटन को टाइप करते समय यदि आपकी अन्य उंगलियों में से कोई एक अपनी होम रो को छोड़ दें, तो चिंता न करें। ये स्वाभाविक है और जैसे-जैसे आपकी उंगलियों की मांसपेशियां अधिक कुशल होती जाएंगी, इसमें सुधार आना चाहिए। बाई मध्यमा उंगली का उपयोग करके
3 संख्या के बटन को टाइप किया जाता है। इस बटन को टाइप करते समय अपनी अन्य उंगलियों को होम रो पर बनाए रखने का प्रयास करें। आप ध्यान देंगे कि संख्या 3 को दबाने के लिए मध्यमा उंगली को पूरी तरह से फैलाने की आवश्यकता होगी। 4 और 5 दोनों ही संख्याओं के बटनों को टाइप करने के लिए बाएं हाथ की सांकेतिका का उपयोग किया जाता है। ये दो बटन संभवतः संख्याओं के बटनों में सबसे आसान होते हैं। बस सांकेतिका उंगली को संख्या 4 के बटन के लिए ऊपर की ओर और बाईं ओर ले जाना और संख्या 5 दबाने के लिए दाहिनी ओर लाना याद रखें। इसे आसान बनाने के लिए 4 और 5 संख्याएं टाइप करते समय अन्य उंगलियों को उनकी होम रो पर ही रखें। इन बटनों का अभ्यास करते समय अपनी सभी उंगलियों को होम रो पर वापस लाना विशेष रूप से महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि अभ्यास के दौरान आपके पूरे हाथ को 1, 2, 3, 4 और 5 के बटनों पर रखने की प्रवृत्ति होती है। ऐसा करने से पूरे अभ्यास का उद्देश्य ही असफल हो जाता है। लचीलापन बढ़ाने के लिए आपकी उंगलियों को नई गतियों का अभ्यास करने की आवश्यकता होती है। टाइप करते समय नियमित रूप से नंबर के बटनों का उपयोग होता है और केवल अक्षरों के बटनों को सीखने से आपकी टाइपिंग संबंधी कुशलता सीमित ही रह जाएगी। आपको अन्य बटनों की अपेक्षा नंबर के अभ्यासों को अधिक करने की आवश्यकता होगी, क्योंकि अक्षरों के बटनों की अपेक्षा इनमें उंगलियों को अधिक फैलाना पड़ता है। 6, 7, 8, 9 और 0 बटनों को 1, 2, 3, 4 और 5 बटनों की तरह ही टाइप किया जाता है। बस अंतर ये है कि इन्हें बाएं हाथ के स्थान पर दाहिने हाथ की उंगलियों से टाइप करते हैं। 6 और 7 बटनों को दाहिनी सांकेतिका उंगली से टाइप करते हैं, वैसे ही जैसे अपने बाएं हाथ से 4 और 5 बटनों को टाइप करते समय इन बटनों तक पहुंचने के लिए आपको अपनी अन्य उंगलियों को मोड़कर उन्हें उनकी होम रो की स्थिति पर शीर्ष पर लाना पड़ता है। बटन 8 को दाहिनी मध्यमा उंगली से टाइप करते हैं और मध्यमा को सीधे ऊपर की ओर बाईं तरफ फैलाकर दबाया जा सकता है। 9 और 0 के बटन संभवतः इस सेक्शन के सबसे कठिन बटन होते हैं, क्योंकि इन्हें अनामिका और छोटी उंगली से टाइप किया जाता है। बटन 9 को दाहिनी अनामिका से और 0 को दाहिने हाथ की छोटी उंगली से टाइप किया जाता है। जैसे बाएं हाथ से 1 और 2 के बटनों को दबाते समय आपके हाथ को एंटी क्लॉकवाइज घुमाना ठीक होता है और अन्य उंगलियों में से 1-2 उंगली अपनी होम रो से कुछ दूर हो जाती है। जब आप अधिक अभ्यास करते हैं तो इस ओर जागरूक रहने का प्रयास करें कि आपकी अन्य उंगलियां क्या कर रही हैं, जिससे वे यथासंभव होम रो पर ही बनी रहें। न्यूमेरिक कीपैड अथवा नंबर पैड संख्याओं और कुछ प्रक्रियाओं का एक आयताकार समूह होता है जो बड़े कीबोर्ड के दाहिनी ओर स्थित होता है। इन बटनों को एक छोटे कैलकुलेटर की तरह कार्य करने के लिए तैयार किया गया है। कुछ उपकरणों में न्यूमेरिक कीपैड प्रमुख कीबोर्ड से अलग स्वतंत्र कीपैड के रूप में उपलब्ध होता है। न्यूमेरिक कीपैड के उपयोग से सभी लोग लाभान्वित नहीं होते, लेकिन ऐसी जगहों पर इनका अत्यधिक महत्व होता है जहां अनेक अंकों को एंटर करने की आवश्यकता होती है। यदि आप केवल न्यूमेरिक डेटा का उपयोग करने वाले हैं तो स्टैंडर्ड कीबोर्ड पर टच टाइपिंग सीखे बिना भी आप नंबर पैड पर टच टाइपिंग सीख सकते हैं। संख्याओं को एंटर करते समय स्पीड की अपेक्षा परिशुद्धता हमेशा अधिक महत्वपूर्ण होती है। अभ्यास सत्रों को बहुत धीमे धीमे करें, स्पीड बाद में स्वाभाविक रूप से आ जाएगी। जब आपका कंप्यूटर स्टार्ट होता है तो डिफॉल्ट से न्यूमेरिक पैड ऑन रहता है। बाईं ओर शीर्ष पर स्थित बटन नम लॉक को दबाने से न्यूमेरिक पैड ऑफ हो जाता है। जब पैड ऑफ होता है तो बटन निचले भाग पर क्रियाएं करते हैं। उदाहरण के लिए संख्या 6 के बटन से आप कर्सर को दाहिनी ओर ले जा सकते हैं। संख्या 3 पेज डाउन बटन का काम करती है आदि। संख्याओं को टाइप करने के लिए न्यूमेरिक कीपैड का उपयोग करना सीखने के लिए सुनिश्चित करें कि नम लॉक ऑन है। कीबोर्ड पर आपको एक छोटी सी लाइट जलती नजर आएगी।
न्यूमरिक कीपैड में अपनी होम रो की स्थिति होती है, जहां सक्रिय रूप से टाइप न करते समय उंगलियां स्थित रहती हैं। न्यूमरिक कीपैड के लिए होम रो 4, 5, 6, प्लस और 0 बटनों की है। सामान्यतः दाहिने हाथ का उपयोग न्यूमरिक कीपैड पर काम करने के लिए किया जाता है और दाहिनी सांकेतिका उंगली 4 बटन पर रहनी चाहिए, दाहिनी मध्यमा उंगली 5 बटन पर, दाहिनी अनामिका 6 पर, दाहिने हाथ की छोटी उंगली प्लस के बटन पर रहनी चाहिए और दाहिना अंगूठा 0 बटन पर रहना चाहिए। प्रमुख कीबोर्ड पर टाइप करने के समान ही किसी बटन को टाइप करते समय उंगलियों को अपनी होम रो पर वापस आ जाना चाहिए। जैसा कि हम आगे देखेंगे, प्रत्येक उंगली एक वर्टिकल कॉलम बटन के लिए जिम्मेदार होती है, सिवाय 0 बटन के, जिसके लिए अंगूठे की जिम्मेदारी होती है। बटन 4 के साथ ही न्यूमरिक पैड पर सांकेतिका उंगली का काम 7 और 1 बटनों को टाइप करने का भी है। जैसा कि आप देख सकते हैं, सांकेतिक उंगली से न्यूमरिक पैड के सबसे बाईं ओर स्थित बटन दबाए जाते हैं, सिवाय 0 के, जिसे अंगूठे से दबाते हैं। न्यूमरिक कीपैड के सीमित क्षेत्र के कारण उंगलियों को गति देना सामान्यतः अधिक कठिन नहीं होता। न्यूमरिक कीपैड की सबसे महत्वपूर्ण चीज है ये याद रखना कि कौन सा बटन कहां है और अपनी उंगलियों एवं सही बटन के स्थान के साथ मसल मेमोरी बनाना। प्रमुख कीबोर्ड की तरह अन्य उंगलियां जब कोई कैरेक्टर टाइप नहीं कर रही हो तो उन्हें होम रो पर स्थित होना चाहिए। हमेशा एक ही तरीके से बैठें। यदि कीबोर्ड या आपकी मुद्रा बदल जाती है तो टाइपिंग की कुशलता विकसित नहीं हो सकेगी। नियमितता लाकर अपने सीखने के सत्रों को अनुकूलतम बनाएं। विभिन्न सत्रों में कुर्सी की ऊंचाई, मॉनिटर की दिशा, कीबोर्ड का स्थान अथवा मुद्रा बदलने न दें। न्यूमरिक पैड पर मध्यमा उंगली से 0 के अतिरिक्त दूसरे कॉलम के सभी बटनों को दबाते हैं। इसका अर्थ है कि आप मध्यमा उंगली का उपयोग करके भाग करने की प्रक्रिया को प्रदर्शित करने वाले स्लैश को और 8, 5 और 2 संख्याओं को टाइप करेंगे। मध्यमा उंगली से टाइप करते समय अनामिका उंगली अपनी होम रो से हट सकती है, जो ठीक ही है। इसकी गतियों को कम करने के लिए अपना पूरा प्रयास करें और जब आपकी उंगलियों की आदत बन जाएगी तब आपको अनामिका को उसके स्थान पर बनाए रखने में कम कठिनाई होगी। न्यूमरिक पैड का उपयोग करते समय अन्य किसी भी उंगली की अपेक्षा अनामिका उंगली के काम सबसे अधिक होते हैं। ये विभिन्न कैरेक्टर के ऊर्ध्व कॉलम के लिए जिम्मेदार होती हैं, जिसमें गुणा की प्रक्रिया को प्रदर्शित करने वाले एस्ट्रिक, 9, 6, 3 और पीरियड अथवा दशमलव बिंदु शामिल होते हैं। ये एकमात्र ऐसी उंगली है जो न्यूमरिक पैड पर 5 विभिन्न कैरेक्टर के लिए जिम्मेदार होती है। अतः इस उंगली से अधिक अभ्यास करना अच्छा होगा। कीपैड पर अनामिका उंगली से टाइप किया जाने वाला बटन संभवतः पीरियड बटन ही होता है, क्योंकि ये कीपैड पर सबसे नीचे की ओर स्थित होता है। इस बटन के लिए अपनी अनामिका उंगली को कीपैड पर सबसे नीचे की ओर घुमाएं और फिर इसे पूरी तरह से फैलाकर नीचे पीरियड बटन तक पहुंचे। सामान्य कीबोर्ड पर भी पीरियड बटन को दबाने का काम अनामिका उंगली का ही होता है और दोनों ही स्थानों पर ये बटन एक समान ढंग से नीचे की ओर उंगली को घुमाकर टाइप किया जाता है। कीपैड पर सबसे दाहिने कॉलम के कैरेक्टर टाइप करने के लिए छोटी उंगली का उपयोग किया जाता है। अतः ये माइनस बटन, प्लस बटन और एंटर बटन के लिए जिम्मेदार होती है। एंटर बटन संभवतः सबसे अधिक उपयोग किया जाने वाला बटन होता है। स्प्रेडशीट में काम करते समय जब आपको डॉक्यूमेंट पर नीचे अगली रो पर जाना होता है, उस समय एंटर बटन का उपयोग किया जाता है। अपनी होम रो से प्लस बटन से एंटर बटन तक छोटी उंगली की गति काफी सरल और आसान होती है। पहली बार छोटी उंगली से माइनस बटन को टाइप करते समय आपको छोटी उंगली के साथ अपना हाथ एंटी क्लॉकवाइज थोड़ा सा घुमाना होता है और ये तब तक ठीक है जब तक आप अपनी सभी उंगलियों को होम रो की स्थिति पर हमेशा वापस लाना याद रखते हैं। क्या कंप्यूटर पर अधिक समय बिताने के बाद आपको सिर दर्द,
आंखों में सूखापन, आंखों में थकान, धुंधली दृष्टि या एकाग्रता में कमी का अनुभव होता है। कृपया याद रखें, इन सारे लक्षणों के लिए आपका कंप्यूटर जिम्मेदार नहीं है। कंप्यूटर का हमारी दृष्टि पर कोई हानिकारक प्रभाव नहीं पड़ता है, लेकिन आपके कंप्यूटर के स्क्रीन के आसपास की परिस्थितियों के द्वारा आंखों से संबंधित लक्षण उभरते हैं, जैसे कंप्यूटर स्क्रीन की अनुचित स्थिति, खराब रोशनी और आपकी अनुचित मुद्रा। नीचे कुछ तरीके दिए गए हैं जिनकी सहायता से आप ऐसी स्थितियों से बच सकते हैं। मॉनिटर, डेस्क और कुर्सी को आरामदायक दूरी और ऊंचाई पर रखें। मॉनिटर को अपनी आंखों से 40 से 76 सेंटीमीटर 16 से 30 इंच दूरी पर रखें। अपने मॉनिटर का ऊपरी हिस्सा अपनी आंखों के स्तर पर या अपनी आंखों से क्षैतिज रूप से थोड़ा नीचे की ओर रखें। सुनिश्चित करें कि आपकी मॉनिटर की स्क्रीन पर खिड़की से प्रतिबिंब नहीं बन रहे। अपने मॉनिटर की स्क्रीन को धूल और उंगलियों के निशानों से बचाकर रखें। इसे एंटीस्टैटिक घोल से नियमित रूप से पोंछते रहें। अपने स्क्रीन का कॉन्ट्रास्ट बढ़ाएं और ब्राइटनेस कम करें। अपने काम के स्थान पर प्राकृतिक रोशनी आने दें। बिजली की अच्छी व्यवस्था करें और चमक कम करें। आप अपने मॉनिटर के लिए एंटी ग्लेयर स्क्रीन का उपयोग भी कर सकते हैं। अपनी आंखों को पुनः जल युक्त हाइड्रेट करने के लिए काम से थोड़ा विराम लेकर अपनी आंखें बंद करें। यदि आपको स्क्रीन पर देखने के लिए आंखों के चश्मे की आवश्यकता होती है, तो कृपया उन्हें अवश्य पहनें। कुछ देर के लिए अपनी आंखों को घड़ी की सुई की दिशा में और फिर उसके विपरीत घुमाएं। अर्गोनॉमिक्स की सबसे आसान परिभाषा है काम का विज्ञान। अर्गोनॉमिक्स को स्वास्थ्य और उत्पादकता के दो लक्ष्य पूर्ण करने के लिए लागू किया जाता है। सही ढंग से टाइप करना सीखने का संबंध केवल स्पीड और कुशलता से नहीं है। इसका संबंध उस तरीके से टाइप करने से भी है जिससे आपके शरीर को किसी तरह की क्षति न पहुंचे और कोई जटिलता न विकसित हो। एक टाइपिस्ट के रूप में आपको अपने कार्यक्षेत्र में अर्गोनॉमिक्स को महत्व देने की आवश्यकता होती है। सही मुद्रा। जब आप अपनी डेस्क पर बैठते हैं तो ये सुनिश्चित करना आवश्यक है कि आपकी कलाइयां आरामदायक स्थिति में हैं। इन्हें कुछ ऊपर की ओर उठाया जा सकता है अथवा मेज का ऊपरी सिरा छूते हुए रखा जा सकता है, लेकिन कलाइयों पर कभी भी किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं होना चाहिए। कलाइयों को कभी भी 90 डिग्री से कम का कोण नहीं बनाना चाहिए, जिससे कलाइयों और हाथों में रक्त का संचरण समुचित ढंग से होता रहे। आपकी पीठ सीधी होनी चाहिए और पूरी पीठ पर सपोर्ट होना चाहिए। आपकी जांघ और पेट 90 डिग्री का कोण बनाते हो और कंप्यूटर की ओर थोड़े से झुके हुए हों। आपके पैर क्रॉस किए हुए न हों और आपके सामने जमीन पर समतल रखे हों। आपकी आंखों और कंप्यूटर स्क्रीन के बीच 20 से 30 इंच का अंतर होना चाहिए और स्क्रीन आपकी आंखों के स्तर पर ही होनी चाहिए। उपयोग किए जा रहे डॉक्यूमेंट एक डॉक्यूमेंट होल्डर के जरिए स्क्रीन के साथ ऊर्ध्व स्थिति में रखने चाहिए, न कि आपके सामने मेज पर समतल पड़े हों। यदि आपकी छाती चौड़ी है तो हाथों के अंदर की ओर कोण बनाना संभव करने के लिए और अधिक आराम के लिए स्प्लिट कीबोर्ड के उपयोग पर विचार कीजिए। काम में नियमित रूप से अवकाश लेना याद रखें। उठकर टहलें और स्ट्रेच करें। जब टाइपिंग नहीं कर रहे उस समय अपनी उंगलियों को फैलाने और आराम देने के लिए स्ट्रेस बॉल का उपयोग करने का विचार अच्छा होता है। टाइप करते समय और अपनी डेस्क पर काम करते समय सही मुद्रा का अभ्यास करने से आप कंप्यूटिंग से संबंधित निपुणता बढ़ाने के साथ ही पीड़ा, दर्द और स्वास्थ्य संबंधी अन्य जटिलताओं से खुद को बचा सकते हैं। यदि किसी भी समय आपको टाइप करते समय अथवा कंप्यूटर का उपयोग करते समय किसी तरह का दर्द अथवा असुविधा का अनुभव हो तो समुचित निदान के लिए
चिकित्सक के पास जाना सुनिश्चित करें।